अगर आपके पास भी बॉच की फ्रंट लोडेड मशीन है और आपके मशीन में भी इस तरह से जो है कि टैब का साइन ब्लिंक हो रहा है, तो आपको लग रहा है कि मशीन ख़राब हो गई, तो ऐसे नहीं है। इसमें क्या है कि नल में जो प्रेशर लो है या फिर आपका टैब हो सकता है बंद हो, तो दोनों ही, या फिर आपके पाइप में कोई कचरा वगैरह फंस जाएगा, तो ये लो प्रेशर का सिंबल है। तो आप अपनी लाइन को जब चेक करेंगे पानी कहीं ऑफ तो नहीं है या कहीं आपका प्रेशर लो तो नहीं है, तो ये सब आप चेक कर लीजिए और आपकी जो मशीन है दोबारा से वर्किंग करना शुरू कर देगी। तो इसमें कोई ऐसी प्रॉब्लम बात नहीं है। तो ये लो प्रेशर का सिंबल है। तो आपने फ़िल्टर वगैरह चेक करना है कि इसमें कचरा वगैरह तो नहीं फंस गया है। उसके बाद ओके।